भाई ये दूसरा पार्ट है। अब यहाँ से गाड़ी हमने लगा दी है फर्स्ट क्लास। उठा भाई उठा। या देखने में ही लगे और एक रहे जब देखे वहाँ के चारों ओर ऐसे घूमेगो जैसे जन कहा कर रहे है। अरे वहीं तो अंदाज आ जा, ड्राइवर है यार, सीट पे बैठे बैठे अंदाज आ जा। नशा में रही वीडियो बना रहे हैं बाद में देखने के लिए। कि हमने डाला था ऐसा। हम ऐसा बोले कि आपकी गाड़ी नहीं है। नहीं वो नहीं। अरे भाई ऐसे यूट्यूब पे डालेंगे। अच्छा, लोगों को एंटरटेनमेंट कराएंगे। हमको तो पता क्या चैनल का नाम है। फुल गाड़ी बड़ी है ना। अरे देखो ना, कितना टन है? पर्ची भेजी व्हाट्सएप आपको, भैया मेरे को आपको भी भेजिए आप मालिक को। मैंने क्या खाई नहीं है। अरे ये घुस गया आगे ए! आगे अरे ऐसे ढको ढको ढको, ऐसे ढको। बात तो पहले कही थी, मैं बोला था ढका गया। इतना नहीं लेना था। रे बात तो पहले कही थी, मैं बोला था आओ कौन सा मानने थोड़ी और ले ले भाई। ले लो लो। आगे आगे मालपति रसूल का ढीले को चल चल कटका माल, चल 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 छोड़ दी जगह, छोड़ दी आगे ले, थोड़ी और ले ले आगे, छोड़ दी जगह, छोड़ दी ऊपर दी, चल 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 आगे ले आगे। आगे ले ले डाला जाएगा। तो ऊपर का माल छोटेगा जब। अरे ढक दो तो। चल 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 चल। छोड़ दी जगह, छोड़ दी चल। तो ना है तो छोड़ दी जगह, ले ले आगे। अरे आगे ले लो। अरे नहीं आगे ले लो, आगे आगे ले आगे। चल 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 आगे ले। आगे लेने में क्या दिक्कत आती है? अरे आगे आगे ऊपर ऊपर माले पड़ जाएंगे। तार है ना, एक कटका माल ऊपर थे। ऊपर से तो कट गया है। कट गया है तो उठा दे, अब उठा दे। अरे उठा मैं उठ दियो। उठ गया ना और उठा दे। अब कहाँ से फूट गया। उठा। अब आगे लेना पड़ेगा, उठाने से नहीं होगा। चल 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 आगे तार ने देख ले। अभी नहीं आएगा। और ले, और ले। और ले, और ले। डाउन करने के टाइम ना हाल डाउन कर। पागल है रो, झटका मार दे। साफ है बिल्कुल, डाल दे। पता नहीं, कोई कहता है इंग्लिश, कोई कहता है हिंदी।
तीसरा आगे बीच में बोलता है उर्दू। सब अपने हिसाब से करते हैं काम। ज़बरदस्त।